हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल संदीप EM 1 2 3 में आपका स्वागत है। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करते हैं नो ब्लॉक AF ड्राफ के बारे में, इसके यूज के बारे में, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में और डोज के बारे में। तो फ्रेंड, ये नो ब्लॉक AF ड्राफ है। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसका कंपोजिशन है फेनिलेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनामाइन माइलेट ड्राफ IP। ये 15 ml की ड्राफ है। ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई गई है। और फ्रेंड, इसकी MRP के बारे में बात करते हैं तो इसकी MRP 70 रुपये है। और फ्रेंड, ये छोटे बच्चों के सर्दी, खांसी, एलर्जी में उपयोग किया जाए, जैसे कि रनिंग, नाक बह रही हो, स्टफनिंग हो, नाक जाम हो, सीजनिंग, सर्दी लगी हो, तो पीडियाट्रिक यूज के लिए किया जाता है फ्रेंड। और फ्रेंड, इसके कंटेंट के बारे में बात करते हैं तो इसका कंटेंट है फेनिलेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड IP 5 mg, क्लोरोफेनामाइन माइलेट IP 2 mg। और फ्रेंड, शेड्यूल G प्रिस्क्रिप्शन की ड्रग है फ्रेंड। और फ्रेंड, इसका उपयोग छोटे बच्चों में सर्दी हो रही हो, खांसी आ रही हो, छींक आ रही हो, नाक बह रहा हो, नाक जाम हो, तो उसमें उपयोग किया जाएगा। ये छोटे बच्चों का, जैसे 1 साल से और 1 साल से 2 साल तक के बच्चों का है। और फ्रेंड, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो इसका साइड इफ़ेक्ट है, अगर आप ये ड्रॉप पिलाते हैं तो आपके बच्चों को खुजली होती, पेट में दर्द हो रहा हो, रो रहा हो, तो आपको ये ड्रॉप नहीं पिलानी है और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करना है। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।